खुदा उनके जिंदा जलाली नाम में आप सबको सलाम मेरे अज़ीज़ों। हमारे साथ आज बहुत अच्छे खुदा के प्रस्तार ब्रदर नबील हैं, साथ में छोटी गुड़िया भी है जो कि खुदा उनके बड़ी अच्छी प्रस्तार और ब्रदर नबील की जो है वो स्टूडेंट है। हमारे साथ भाई भी हैं, भाई का नाम सलास भाई भी हैं, हमारे साथ कासम भाई हैं, जैसा कि आप कासम भाई को तो हमारे तमाम व्यूअर्स जानते हैं। तो आज रात के इस वक्त 12 बज चुके हैं, तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब हम प्रस्तिश के मूड में होते हैं तो फिर ना रात देखते हैं ना दिन। आज अभी इसी वक्त हम खुदावंद की प्रस्तिश में बैठे थे, तो हमने कहा क्यों ना हम खुदावंद की प्रस्तिश में आगे बढ़ें। इससे पहले कि प्रस्तिश में आगे बढ़ें, हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और छोटी सी दुआ करेंगे। कदूस जिंदा आसमानी बाप, बहरोबर के खालिक और मालिक, तू जो था, तू जो है और तू जो रहेगा, आज जिंदा आसमानी बाप, गाने वाले गलों को बरकत देना। तेरे प्रस्तार हैं, तेरे बेटे बेटियां हैं, अरे खुदावंद इन सबको बरकत देना जो रात के अंधेरे को नहीं देखते, दिन को नहीं देखते, बल्कि तेरी प्रस्तिश के लिए इस वक्त यहाँ मौजूद है। खुदावंद इन सबको बरकत देना, इनके गलों को, इनके बदन को, गाने बजाने को, उठने बैठने को, आने जाने को खुदावंद तेरे हाथों में देता हूँ। हमेशा तेरे नाम की सताइश और प्रस्तिश करते रहें और तेरे नाम में और तेरे जलाल में बढ़ते जाएं, इसी यीशु के नाम में, आमीन। हम भाई नबील के साथ मिलकर, बच्चों के साथ मिलकर प्रस्तिश करेंगे। हालेलुया। हमारे साथ बेटा एरल भी है, खुदावंद इसको बरकत दे। Oh,
ایسی چیز ہے جس سے ہم خداوند سے بلیسنگ کو ریسیو کرتے ہیں، ہم آسمان کے دریچے کھل جاتے ہیں جب آپ روح اور سچائی سے پرستش کرتے ہیں۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی جو بھی ہمارے ساتھ منسلک ہیں، ہمارے بہن بھائی جو گانے والے بجانے والے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان سب کو آپ کے ساتھ جو ہے پرستش کا موقع دیں۔ برادر نبیل جو کہ خداوند کے بڑے اچھے پرستار ہیں، اور بھائی قاسم کو آپ جانتے ہیں، ہمارے ساتھ چھوٹے بھائی بھی ہیں، چھوٹی گڑیا بھی ہے۔ آج جب ہم پرستش جب ہم لوگوں نے شروع کی تو ہم لگاتار یہی کہہ رہے تھے کہ ابھی لائیو کر لیتے ہیں، ابھی لائیو کر لیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم وقت، میں یہ سوچتا ہوں کہ اس وقت وقت نہیں تھا کہ ہم پرستش لائیو کر پاتے۔ آج جو بھائی نے بڑا اچھا گیت گایا کہ اس کے علاوہ ہماری زندگی جو ہے وہ زیرو ہے، ہمارا جینا محال ہے۔ جس کی زندگی میں خدا ہے اس کو خدائی مل جاتی ہے۔ آج ہم لوگ بہت سی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، کوئی کہتا ہے کہ مجھے شفا کی برکت مل جائے، کوئی کہتا ہے مجھے روح القدس کی بلیسنگ مل جائے، کوئی کہتا ہے کہ مجھے مسا کی بلیسنگ مل جائے۔ بٹ کتنی عجیب بات ہے کہ جو ان تمام چیزوں کا مالک ہے خدا، ہم اس کو مانتے نہیں۔ جو خدا کو مانگے گا اس کو خدائی مل جائے، اس کے پاس وہ سب اختیارات ہیں جو خدا اسے دے سکتا ہے کیونکہ وہ مالک ہے۔ آج ہم لوگ خدا سے مختلف چیزیں مانگتے ہیں لیکن خدا کو نہیں مانگتے۔ کلام مقدس کہتا ہے کہ میں نے جب بھی دیکھا، فریاد دیکھی، میں داد کا منتظر رہا۔ آج ہم سب خداوند سے مانگنا چھوڑیں، اس کی شکر گزاری کرنا شروع کریں۔ بہت کچھ ہے جو اس نے دیا ہے۔ ہمارے آج بڑے خوبصورت پرستار ہمارے ساتھ ہیں، اور رات کے 12:15 بج چکے ہیں، ہم اس وقت پرستش کر رہے ہیں۔ تو میں چاہوں گا کہ جو لوگ ہمارے ساتھ اس وقت لائیو ہیں وہ آج کی پرستش کو ضرور شیئر کریں، کیونکہ یہ بھی ایک طریقہ ہے انجیل کو پھیلانے کا، یہ بھی خدا کے کلام کو پھیلانے کا طریقہ ہے۔ جو یہ گا رہے ہیں یہ بائبل سے ہی ہے زیادہ تر۔ بہت سے آپ جب شعر سنتے ہیں تو کہتے ہیں یہ اس کی سٹوری کے ساتھ منسلک، کیونکہ بائبل مقدس 1189 چیپٹرز پر نہیں مشتمل بلکہ خدا کے کلام پر مشتمل ہے۔ سو ہم خدا ان کے ستائش اور پرستش کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے، اور برادر نبیل کے ساتھ مل کر ایک اور گیت سنیں۔
جب موسا کو خداون نے سلیکٹ کیا چن لیا تو خداون نے موسا کا ساتھ بھی پورا دیا. موسا کو کہا کہ جا اسرائیل کو لے جا. فراؤن نے کہا کہ اسرائیل نہیں جائے گا, میں سب کو مار ڈالوں گا. لیکن جن کے ساتھ خدا ہوتا ہے کچھ بھی ہو جائے ان کو کچھ نہیں ہوتا. آج ہماری زندگی میں پھر سے بولوں گا, ہم بہت کچھ مانگتے ہیں لیکن خدا کو نہیں مانتے. جس کے گھر میں مالک ہے اس کو کبھی بھی نوکری کرنے کی ضرورت نہیں پڑے, کہ وہ مالک کو اپنے ساتھ رہتا ہے. اور مالک جب کچھ خود کھاتا ہے تو اپنے نوکر کو بھی وہی دیتا ہے جو وہ خود کھاتا ہے. سو آج اور ابھی سے اپنی زندگی میں اس چیز کو جو ہے وہ زیادہ مد نظر رکھیں کہ مجھے خدا چاہیے. مسا مل جائے گا جب خدا آپ کے پاس ہوگا, روح القدس مل جائے گی جب خدا آپ کے پاس ہوگا, آپ کو بیٹا مل جائے گا جب خدا آپ کے پاس ہوگا, کیونکہ وہ باپ اور بیٹے اور روح القدس کا مکمل ایک ہی مجموعہ ہے اور زندہ خدا ہے. سو ہم سب رستش میں ایک اور گیت گائیں گے.
हम लोग उस सुपड़े रास्ते से गुजरेंगे ना तो आके राहत के चश्मे हैं, वो हरी हरी चरागाहें हैं जिसका खुदा ने हमसे वादा किया। हमें थोड़ी सी तंगी होगी, हालात बुरे होंगे, हमारे साथ भी ऐसा होगा कि जैसे अय्यूब नबी के पास उसके तीन दोस्त आए और उन्होंने आके कहा कि तूने खुदा का कोई गुनाह कर लिया जिस वजह से खुदा तुझ पर इतना कहर करता है। लेकिन अय्यूब नबी कहता है कि मुझे खुदावंद वो जुबान दे दे जिससे मैं तुझसे बात कर सकूं, वो अक्ल दे दे कि मैं तेरी बात को समझ सकूं। मैं ये नहीं कहता कि तू अपने खुदा की खुदाई की कुदरत में मुझ पर जुल्म करता है, बल्कि नहीं तू मुझ पर तवज्जो करता है। आज आप ये सोचे, किसी का माँ बाप किसी को डांटता है ना तो सोचे कि माँ बाप है तो डांटता है, जिसके नहीं है क्या डांटेगा। आज ये सोचे कि अगर जिंदा खुदा आप किसी आजमाइश में है या आप किसी मुश्किल में है तो इस बात का यकीन रखें कि खुदा का ध्यान आप पर है। वो चाहता है कि मेरी बेटी मेरा बेटा सवर कर कुंदन, कोई ईंट गले में नहीं डालेगा गोल्ड की, हमेशा जेवर डाला जाता है। तो जेवर को बनाने के लिए पहले उस ईंट को तपाया जाता है, फिर जेवर बनता है। आज खुदावंद आपकी आजमाइशों से आपको तपाता है, बनाता है ताकि आप गले की जीनत बनो और खूबसूरत हो। तो अपने सुखड़े रास्ते से चिड़े मत, ना ही तकलीफ अपने ऊपर ले, बल्कि सोचे कि वक्त आ गया कि खुदावंद की तवज्जो आप पर है। तो जिस पर खुदावंद की तवज्जो है वह हरी हरी चरागाहों में और राहत के चश्मों के पास पहुंचने। हालेलुया, हम प्रस्तुति करेंगे, एक गीत गाएंगे, इसके बाद हम छोटी गुड़िया से गीत सुनेंगे। हमारे साथ खुदावंद की बहुत छोटी सी एक प्रस्ताव भी है जो कि ब्रदर नबील की स्टूडेंट है। आपको एक और बात बताता जो ब्रदर नबील का यूट्यूब चैनल भी है जहाँ पर वो बिल्कुल फ्री में म्यूजिक क्लासेस दे रहे हैं। मैं आप सबसे कहूँगा कि भाई का चैनल थ्रू सब्सक्राइब कीजिएगा। भाई के चैनल का नाम बता सकते हैं? आप सताइश ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भाई का चैनल है, आप जरूर सर्च कीजिएगा ताकि जो लोग चाहते हैं कि वो अच्छा बजाना सीखे। तो और क्या चाहिए हमें, फ्री में क्लासेस मिल रही है, हम प्रस्तुति करेंगे। हालेलुया, चढ़ती तेरे नारे
अलग तरीका था इसके इंजील की मुनादी करने का।
झुकेंगे, एक छोटी सी दुआ करेंगे, इसके बाद हम अपनी इस लाइव मीटिंग को ख़त्म करेंगे। और मैं चाहूँगा कि हम सब अपने सरों को झुकाएं और खुदाओं की हजूरी को महसूस करते हुए कदूर जिंदा आसमानी बाप, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, आज हम तुझको अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। ऐ बाप, जिसकी ज़िंदगी में खुदावन तेरा नाम है, वो अपनी ज़िंदगी को जलाल से भरा पाता है। ऐ खुदावन, जिसकी ज़िंदगी में तेरा नूर है, वो अपने आने वाले अंधेरे रास्तों को रोशनी में पाता है। ऐ खुदावन, जिस पर तेरा फजल वाला हाथ है और तमाम मुसीबतों से बचा रहता है। ऐ खुदावन, मैं तेरे हजूर झुकता हूँ आज तेरे इन प्रस्तारों के लिए कि खुदावन ये इस वक्त यहाँ मौजूद हैं ताकि तेरी सताइश और प्रस्तुतिश करें। ऐ खुदावन, ये तेरे नाम के लिए गाते बजाते हैं, इनकी जिंदगियों को, इनके रास्तों को, इनके आमद रफ्त में, इनके आने जाने में तेरी मोहब्बत तेरा फजल बना रहे। ऐ खुदावंद, जो लोग आज हमारे साथ लाइव मीटिंग में हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, खुदावंद इनको भी बरकत दे, इनकी ज़िंदगी में भरे जलाली काम कर। और बाप, जो लोग खुदावंद तेरे हजूर चुके हैं, अपनी रिक्वेस्ट रखे, अपनी मुनाजात दरखास्तें रखे, ऐ खुदावंद इनकी दुआओं मुनाजातों पर अपने कान लगा, सबको बरकत दे और सबकी जायज़ ख्वाहिशों को कबूल करना, इसी यीशु के नाम में आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। हमारे साथ बेटी सताइश है, ब्रदर नबील है, ब्रदर कासम है, और ब्रदर फिर से नाम भूल गया, क्लास भाई है खुदावंद, और जी मुस्कान बेटी मुस्कान के बारे में बताया जी। हमारे साथ एक खूबसूरत सा छोटा सा बैंड है, ये ब्रदर नबील की पूरी टीम है। ब्रदर कासम को आप सब जानते हैं, ये ब्रदर नबील के स्टूडेंट हैं। बेटी जो सताइश है, सॉरी मुस्कान है, ये भी भाई की स्टूडेंट है और ये भी भाई की टीम में है। और मैं चाहूँगा कि आप सब इनका जो एक छोटा सा चैनल है सताइश ऑर्गेनाइजेशन के नाम से, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। गॉड ब्लेस यू।